पूरे गांव का करवाओगा, पूरे गांव में मैं मिनी चंडीगढ़ बना कर छोड़ूंगा। कुलदीप नहीं बनावाएंगे, वो ही काम करवाओगा सारा। छोरिया का कॉलेज भी खुलवाऊंगा, ये लाइब्रेरी भी खुलवाऊंगा। नमस्कार दोस्तों, आज हम पूछे हैं बेरी में और यहाँ चल रहा है नगर पालिका का चुनाव। और नगर पालिका में चेयरपर्सन का तो चुनाव होने जा रहा है, तो अब की बार आप वोट किसको देंगे? कुलदीप डीएसपी। अच्छा, राम राम बेटा। क्या नाम बताइए आपका? कांता देवी। कांता देवी। हाँ जी। कांता देवी जी, अब की बार नगर पालिका में चुनाव होने जा रहा है चेयरमैन का। हाँ जी। तो किसने अपना वोट देंगे? इस कुलदीप ने। कुलदीप ने। करवा दिया साहब? ये सारे काम करवाएगा। हाँ। हाँ, गलियों का, स्कूल का, लड़कियों का, आम आदमी सारा काम करवाएगा। पहले भी काम करे हैं, जो हमने कही है वही काम करे हैं। अच्छा। हाँ जी, मददगार आदमी है, बहुत अच्छा आदमी है ये। अच्छा। हाँ जी। जो न्यू कहा कि भाई मैं बेरी में महिला कॉलेज लाऊंगा, लियाओगा, छोरियों के लिए 5 लाइब्रेरी, लियाओगा, खेल स्टेडियम बनवाऊंगा, खेल सारे काम करेगा, बनाऊंगा, सब सफाई अलग तनख्वाह दूंगा, सारे काम करेगा जी, ये सारा काम कर देगा जी। ना जी, सारा काम करेगा, कर देगा। हाँ जी, सारा काम करेगा। जबान का पक्का है? जबान का पक्का है। अच्छा, तो आप सब मिलकर किसने बनाओगे? हम तो कुलदीप ने बनाओगे। कुलदीप डीएसपी। हाँ, डीएसपी ने बना। किसका माहौल चल रहा है आंटी जी आज बेरी में? बेरी में डीएसपी कुलदीप कर रहा है। क्या कारण है, क्यों चल रहा वो है? एक सामाजिक कार्य करता है, समाज के बारे में सोचते हैं, हर युवा के बारे में सोचते हैं। अच्छा। अगर छोटे बड़े की इज्जत करते हैं, अच्छा। वो एक समाज सेवा करने चाहते हैं। अभी मेरे को नगर पालिका का चेयरमैन बनाया जाए ताकि मैं समाज की सेवा कर सकूं। गांव का, गली का, बड़े बुढ़ों का आदर्श मानकर मैं उनकी सेवा कर सकूं। बड़ी आदमी है। बड़ी आदमी है जी, एक नंबर का, बहुत बढ़िया इंसान है, छोटे बड़े की सबकी इज्जत करता है। हमसे ये रिक्वेस्ट है भी कुलदीप डीएसपी बेरी का चेयरमैन नियुक्त किया जाए। राम राम। राम राम भाई। का बेरी में चुनाव चल रहा है नगर पालिका का, तो चेयरमैन किसने बनाओगे? कड़ा है कुलदीप डीएसपी बना। कुलदीप ने क्या बनाओगे ताई? क्यों बना के हमारी गाड़ कर हमारा पन्ना का ये कोई बात नहीं, बढ़िया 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 का काम करवाओगा हमारे पड़ोस में। ये लग चेयरमैन कोई बना कुन करवाना से। अच्छा, नहीं करवाया किसान का? ना के करवाया से। के समाज काम कर सका है, यो आदमी के कर सका है? को करवाएगा, जो सेवा करेगा वो सारी करेगा काम। अच्छा, वो करवाओगा कहाँ वो? अच्छा। हाँ, फिर सारी मानना कती मन का हमारे पता नहीं मन ना वोट करे से, तो मन भी ना हमारी। अच्छा, एक बार सारी मिल की वोट किसकी दोगे फिर? हम तो कुलदीप की डीएसपी के। आज तक है ना हमारे मतलब मैदान में पानी भर जाता है। ठीक है। नमस्ते आंटी। नमस्ते बेटे। आंटी, नगर पालिका चुनाव चल रहा है, तो चेयरमैन पद अब किसको बना रहे हैं चेयरमैन आप? कुलदीप ने। क्या कारण है, कुलदीप को क्यों बना रहे हो? क्योंकि वह तो हमारी गाड़ का, हमारे मोहल्ले का है। अच्छा। हाँ, सामाजिक आदमी है। हाँ। हमारा तो काम करवाया भी है, पहले भी करवाया है जी। अच्छा। हाँ, ये काम करवाया जी पहले सा? पहले जरूरत पड़ी थी गुड़गांव पुलिस की, जब काम कराया था। मतलब आपने उम्मीद है भाई चेयरमैन बन गया तो काम करवाओगा? करवाओगा। अच्छा, क्या उम्मीद रखते हो आप? हम सारी उम्मीद रखा, सारे काम करवाओगा, कहेंगे वही। तो इनका सारी न्यू का है कि छोरिया का कॉलेज भी खुलवाऊंगा, ये लाइब्रेरी भी खुलवाऊंगा, ये काम करवाओगा। उम्मीद है, मतलब बन गया तो खुलवाओगा है? उम्मीद तो पूरी है जी। आदमी है डीएसपी, बढ़िया आदमी है, बढ़िया जबान का धनी है। जबान का धनी है, जबान तो नहीं फरेगा। आज तक इतने बन लिए चेयरमैन, मैदान में पानी भर जाता है, बच्चे बूढ़े कोई बीमार हो जाए तो उसने गाड़ी में भी ले जाने का वो नहीं है। आज तक आगे बात करके कोई आकर जाख्या नहीं है। गंदगी पड़ी रहे गलिया में, 15-15 दिन हो जाए, गलिया में सफाई ना, नाली की ना, पानी की ना, सबसे ज्यादा समस्या पानी की। अगला क्या है, अभी जो हमारी गली की दादी ताई भाभी जो कुछ भी कहेंगे, मैं सारे काम सबके पूरे करूंगा। गली का करवाओगा? कति पूरे गांव का, पूरे गांव का करवाओगा, पूरे गांव में मैं मिनी चंडीगढ़ बना कर छोड़ूंगा। ताई ने बड़ी बात कह दी भाई, मिनी चंडीगढ़ बनाई छोड़ा कुलदीप डीएसपी। अगर इनका सेवा का मौका क्षेत्रवासियों ने दिया, तोड़ पाड़ चंडीगढ़ जारी है। हाँ, जारी हो बेटा, चंडीगढ़ देख रखा चंडीगढ़ से सारा देख रखा कति। अच्छा, तो उस तरह सुविधा करवा उस तरह की सुविधा करवाओगा। ठीक। हाँ। जी, नमस्कार। क्या नाम है जी आपका? संतोष जी। संतोष जी, नगर पालिका चुनाव चल रहा है, तो चेयरमैन पद के लिए किसको चुने? पन्ने की गेला जी। पन्ना गेल हो? हाँ जी। पन्ना में कौन उठ रहा है? कुलदीप जी। कुलदीप है। हाँ, गदागद घेरे आऊंगे जी। हाँ, तो फिर कुलदीप में क्या चीज है भाई साहब? पूरा बेरी ही का कुलदीप पुकारा है, काम कर दिया कुलदीप ने साहब? सारा ही कर दिया जी। अच्छा। हाँ जी, ये आगे कर देगा जी। आगे कर देगा। हाँ जी, बड़ी आदमी है। हाँ जी, समाज सुधारक आदमी है। अच्छा, वे बार बार ये करेगा भाई, लोगों से सुना हमने कि भाई कुलदीप कह रहा है कि लाइब्रेरी बनवाऊंगा लड़कियों के लिए
और कॉलेज की मांग रखूंगा, कॉलेज बनवाऊंगा, तो ये काम कर दिया कुलदीप? हाँ जी कर देगा जी। भरोसा है सबको? हाँ जी सबको भरोसा। ठीक है जी। भाई राम राम। राम राम भाई। कोई का पुष्पा जी पूरा जोर लगाओगी? पूरा जोर लगाओगे, सब चेयरमैन बनाई छोड़ोगे? हैं? गति छोड़ देंगे। किसने? कुलदीप डीएसपी ने पक्का? पक्का। अच्छा और वही बनेगा। ठीक है। हाँ। हाँ बताइए, बल्ला तो इनका चेयरमैन किसने बनाओगे? कुलदीप नहीं बनावाएंगे, वो ही काम करवाओगा सारा। अच्छा ठीक है, इतना कोई भी बने है इतना काम ना करवाए जितना वो करवाओगा। अच्छा, उम्मीद तो रख रहे हैं। क्या काम करवा बताइए आपकी नजर में? सारी काम करवा दें जो करवा अच्छा सब है। अच्छा, हाँ उम्मीद तो कर रहे हैं। हाँ